हेलो किड्स, आज के वीडियो में सीखेंगे बर्ड्स नेम मतलब पक्षियों के नेम। पिजन मतलब कबूतर, पेंगुइन मतलब पेंगुइन, कुकू मतलब कोयल, ओल मतलब उल्लू, कॉक मतलब मुर्गा, पी आई जी ई ओ एन। पिजन मतलब कबूतर, पी ई एन जी यू आई एन। पेंगुइन मतलब पेंगुइन, सी यू सी के ओ कुकू मतलब कोयल, ओ डब्ल्यू एल। ओल मतलब उल्लू, सी ओ सी के। कॉक मतलब मुर्गा, पिजन मतलब कबूतर, पेंगुइन मतलब पेंगुइन, कुकू मतलब कोयल, ओल मतलब उल्लू, कॉक मतलब मुर्गा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना। बाय किड्स।